जब रात को सोने लगे हैं आप गरम गरम दूध के अंदर थोड़ा सा 1/4 पार्ट हल्दी का मिलाकर उसके अंदर आप अपना दूध को सेवन कर सकते हो, जिसे हम गोल्डन मिल्क भी बोलते हैं। इन प्रकार हम आयुर्वेदिक औषधि का उपयोग करके कोल्ड और कफ को नेचुरल रूप में ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, मेडिकल डॉक्टर से इलाज जरूर कराओ, लेकिन जो घर में हमारी औषधियां हैं उनका उपयोग भी करो ताकि आप जल्दी स्वस्थ हो सकें। धन्यवाद दोस्तों।